सुना तो भाई बात होते ना तुम चुप रिपोर्टिंग कर रहे थे मोदी के बारे में। यहाँ पे गाइस पट्टी खुल चुकी है, इसी वजह से लड़ाई पे उतर आए हैं। अगर हम लोग को कुछ हो जाए तो जान जाइएगा कि इन दोनों गाड़ देते हैं, दूसरे के ले रहे हैं। खत्म न हुई बात, हम कसम खाए कसम खाए।